बरसे, अरे रंग बरसे भीगे चुनर वाली रंग बरसे। होली हो, विश यू अ वेरी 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 हैप्पी होली। एंड मैं ना आज आपसे शेयर करने वाली हूँ होली मेरी लाइफ में कैसी रही है और मेरे लिए मीन क्या करती है, राइट? होली इज अ फेस्टिवल विच चेंज्ड फॉर मी आफ्टर माय मैरिज। तो माय हस्बैंड इज अ पाइसियन, ही लव्स वाटर, एंड मेरा होली का ट्रेंड था कि यार बाहर जाओ, होली खेलो अच्छे से, घर आओ, नहाओ और आराम करो। बट शादी के बाद जैसे बहुत सी चीजें बदलती है, होली खेलने का तरीका भी बदल गया। तो पहली होली में मेरी सिस्टर आई हुई थी घर, एंड मैंने दोनों को बोला, अपने हस्बैंड को और सिस्टर को, कि मेरे बिस्तर पे अंदर कोई पानी नहीं डालेगा। एंड बट एज बोथ ऑफ देम आर, थोड़ी देर में हमने होली खेलनी शुरू की और ये दोनों मग्गे से मेरे पूरे बिस्तर पे, गद्दों पे पानी फेंक रहे थे। एंड दैट डे एंड नाउ मैंने बहुत बोला, मतलब गुस्सा हुई सब कुछ, एंड देन मैंने बैठ के सोचा, मैंने कहा यार मेरा ही सारा मजा किरकिरा हो गया, तो अगली बार से मैं भी होली एंजॉय करने लग गई। तो हुआ क्या, मेरी सिस्टर की एंगेजमेंट हुई थी, वो आई हुई थी होली पे चंडीगढ़ मेरे पास, मेरा ब्रदर और मेरी वुड बी भाभी एंड मेरे दो बेटे 3.5 साल और 1 साल। एंड हमने खूब होली खेली काले रंग से, मतलब सबके फेस हमने काले कर दिए बुरी तरह से। एंड जब होली के बाद हम लोग नहाने गए तो वी रियलाइज बाथरूम में पानी नहीं आ रहा। तो अब हमने क्या किया, उस टाइम पे ये इरा तो था नहीं कि बड़े सारे ओयो होटल्स थे एंड इजीली अवेलेबल थे, और हमें स्ट्राइक भी नहीं किया। तो मेरे सिस्टर के इन-लॉज हैं पटियाला में, हमने गाड़ी में हम सब बैठे, हमने न्यू वैगनार खरीदी हुई थी, सीट्स पे हमने अखबार बिछाई बिकॉज वैगनार बस 4 दिन पहले ही आई थी, और हमने चंडीगढ़ से पटियाला ड्राइव किया और हम पटियाला पहुंच गए बिल्कुल काली शक्लें लेकर, मतलब पूरा ब्लैक कलर लगा हुआ। एंड मेरी सिस्टर की मदर इन लॉ, हम जब नहा के निकले तो मेरी सिस्टर के फेस से ब्लैक कलर उतरा ही नहीं। एंड मैरिज आई थिंक 15-20 दिन बाद थी, एंड आंटी इतनी वरिड, आंटी कहती शादी तक उतर तो जाएगा ना प्रीति कलर, ऐसे तो नहीं ले जाएगा क्या? तो इमेजिन दिस इज व्हाट हैपेंड। बट सिर्फ यही नहीं किया हमने होली में, हम एक बारी वृंदावन की होली खेलने गए। आप सबको पता है वृंदावन की होली इज अ सिंबल फॉर लव एंड यूनिटी, भगवान कृष्णा और राधा ने ये कल्चर चलाया इस तरह से, राइट? एंड अभी भी बहुत सारे डिवोटीज होली से कुछ दिन पहले वहाँ जाते और होली खेलते हैं। तो मैं और सनी भी पहुंच गए एक बार, एंड वहाँ पर इतना लड़ाई झगड़ा कीचड़, इतना मतलब मजा, ऑसम स्पेस बट डर वाली, चोट लग सकती है। हमने वो होली एंजॉय की, एंड सिंस देन कभी भी होली में ऐसा नहीं होता कि हम रेन डांस में ना जाएं, हम पानी से एक दूसरे को भीगाए ना करें। पर जब मैं फंक्शनल मेडिसिन में आई, अब चैलेंज हो गया एक, मुझे वो कलर्स नहीं यूज करने थे जिसमें टॉक्सिन्स थे। तो मेरा 1 महीने होली से पहले काम होता है ऑर्गेनिक कलर्स ला के घर में रखना, ठीक है? और रेन डांस पक्का ध्यान रखना कहाँ पर हो रहा है, बिकॉज अदरवाइज वही टॉक्सिक कलर सबके मुंह पे लग जाएंगे। हमने जब फर्स्ट टाइम गुजिया बनाई तो मुझे अभी तक याद है कि हमने नेक्स्ट डे गुजिया बनानी थी, और मैं और मेरे हस्बैंड सनी हम मार्केट गए खोया वगैरह लेने, और फिर हम गुजिया के वो जो आते हैं ना प्लास्टिक के वो बने हुए, वो लेकर आए। और अब जब मुझे फंक्शनल मेडिसिन में आने के बाद प्लास्टिक यूज करना छोड़ दिया, तो मुझे स्टील के वो गुजिया के कंटेनर्स लेके आने पड़े, जो कि बड़े क्यूट है। एंड आई थिंक दैट्स वन थिंग व्हिच आई रियली लव डूइंग ऑन होली, एंड आई कैन कंटिन्यू विद मेनी मेनी सच मेमोरीज। बट आई नाउ वांट टू हियर फ्रॉम यू, आपके लिए होली कैसी रही? आपने होली में अपने लव्ड वंस के साथ क्या मजा किया? क्या मेमोरीज हैं आपकी होली की? लेट्स रीलिव देम एंड रीवायर आवर ब्रेन्स फॉर हैप्पी मेमोरीज। विश यू अ वेरी वेरी हैप्पी होली। एंड जाते जाते मैं कुछ चीजें बोलना चाहती हूँ। एक, विंटर्स में हमने खूब पानी बचाया, तो होली पे जी भर के पानी से होली खेल लो, राइट? सेकेंड, होली प्यार का सिंबल है, सबको कलर लगाओ, प्यार से लगाओ और दिल से ग्रेटिट्यूड दे के लगाओ। एंड तीसरा, अपने आप को भी प्लीज कलर करो फ्रॉम इनसाइड, 7 कलर्स अपनी प्लेट में डालो और उसको, अपनी बॉडी को उससे कलर करो। फीड योर सेल्फ वेल, नरिश योर सेल्फ वेल, स्टे हैप्पी, क्रिएट ब्यूटिफुल मेमरीज, एंड विश यू अ अमेजिंग होली फ्रॉम माई साइड। लव यू।